दिल्ली एनसीआर में लंबे इंतजार के बाद मॉनसून ने दस्तक दे दी है। मौसम विभाग के मुताबिक दिल्ली और हरियाणा के गुरुग्राम में मॉनसून की एंट्री हो गई है। मंगलवार की सुबह दिल्ली एनसीआर में बारिश हुई, जिससे तापमान में गिरावट दर्ज की गई। इस बारिश और ठंडी हवाओं से लोगों को झुलसा देने वाली गर्मी से राहत जरूर मिली। यहाँ बीते कई दिनों से गर्मी के ताप ने लोगों का हाल बेहाल कर रखा था। दिल्ली में भी मानसून की दस्तक के साथ ही बरसात के मौसम में होने वाली समस्याएं भी सामने आने लगी हैं। कई जगह पर सड़कों पर पानी का जमावड़ा दिख रहा है, तो भारी बारिश के बाद दिल्ली के कई इलाकों में जल जमाव की वजह से सड़कें जाम हो गई हैं। मथुरा रोड पर पानी जमा होने से ट्रैफिक जाम की नौबत बन गई। वहीं सरिता विहार, दिल्ली कैंट, सेंट्रल दिल्ली समेत कई जगह लोगों को जलभराव की वजह से परेशान होना पड़ रहा है। झमाझम बारिश की वजह से दिल्ली में NH9 पर जाम भी लग गया। दिल्ली एनसीआर में मानसून ने दस्तक दे दी है और मौसम विभाग के मुताबिक दिल्ली और हरियाणा के गुरुग्राम में मानसून की एंट्री हो गई है और इसी के साथ दिल्ली के कई इलाकों में जाम जैसी स्थिति भी बन गई है। वहीं दिल्ली मेरठ हाईवे भी जाम होता हुआ नजर आया और पहली ही बारिश ने दिल्ली की नगरपालिका की और सरकार के दावों की पोल खोल कर रख दी है। बता दें, दिल्ली और आसपास के क्षेत्रों में सुबह से ही बादल छाए हुए थे। इससे पहले यानी कि सोमवार को दक्षिणी पश्चिमी मानसून राजस्थान के जैसलमेर और गंगा नहर तक पहुंच चुका था और दिल्ली और हरियाणा के इलाकों से छिटक गया था। लेकिन दिल्ली और गुरुग्राम में हुई बारिश ने तापमान भी कम कर दिया है। मानसून की पहली बारिश ने जिला प्रशासनों की पोल खोल के रख दी है। अगर बात करें दिल्ली एनसीआर और खासतौर से गाजियाबाद, मेरठ और इसके आसपास दिल्ली के सटे इलाकों की, तो यहाँ पर पहली ही बारिश से यातायात पूरी तरीके से बाधित हो गया है। सड़कों पर घंटों घंटों जाम देखने को मिला। ट्रैफिक पुलिस को काफ़ी मशक्क़त के बाद जाम को खुलवाना पड़ा और जाम हालांकि खुल तो गया, लेकिन हैरत की बात यह है कि पहली ही बारिश में नगर निगम और जिला प्रशासन की पोल खुलती दिख रही है। चूँकि जितने भी नाले हैं वो चौक होते दिखाई दे रहे हैं, सड़कों पर पानी आ गया है और गली बस्तियों की अगर बात की जाए तो वहाँ पर भी हालात बद से बदतर हैं। लेकिन सबसे हैरत की बात यह, जो हाईवेज़ हैं, जो हाईवेज सर पर दौड़ते हैं, वो हाईवे हल्की सी बारिश में, मौसम की पहली बारिश में न केवल जलमग्न हो गए बल्कि यातायात पूरी तरीके से बाधित होता दिखाई दिया। ऐसे में सवाल ये उठता है कि जितनी व्यवस्थाएं मौसम के मानसून के आने से पहले करने की प्रशासन बातें कर रहा था, वो व्यवस्थाएं धरातल पर नहीं दिखाई दी। अपने सहयोगी समद के साथ मैं मनोवर चौहान, न्यूज़ वर्ल्ड इंडिया, वेस्ट यूपी।